अस्सलाम वालेकुम गाइस, उम्मीद करना तो सारे ठीक ठाक हो। सही मज़ार व्लॉग स्टार्ट करो तो फिर सारे चैनल सब्सक्राइब करके नो ताकि और मज़े मज़े वीडियो तक पहुँच में बात करना आज मज़ार व्लॉग स्टार्ट। तो फाइनली गाइस मैं खड़ा था अपनी सब्जी की कोल क्योंकि आज सब्जी सारी ख़त्म थी वाली बिल्कुल। ये वलियां तकरीबन हम सड़दी हुई सारियां सड़ गई। ये सारियां वलियां पट्टा उस बाद ये जो अगो को ढंगूर पैना सारे पट के जाते वावने हाल सारा अपना ट्रैक्टर खलोता। आज पहली दफ़ा फर्स्ट टाइम मैं ट्रैक्टर चले ना मेरा आना दूसरा दफ़ा चलाया हल्की फुल्की डानी लेकिन अबू आखा हाली तू आवांगे देखा वाह गन्ने के नहीं आज हाली आ वैसा मैं तो सुबह बाकी जेरी सारी कोठी तक काम है। कोठी बिल्कुल मुकम्मल थी गई। वो वीडियो मैं बनाइए रात ही मुकम्मल की क्योंकि हार से बहुत गर्मी नहीं दो वो वीडियो मैं गाइस दिखने में आधी जाली तो तकरीबन लग चुकी है। कुकड़ियाँ आ गई लगो बाकी ये ना मैं सेट करे ना बता ये उफली पई है चेक करो ना जो टहला थले आवे जाते कि किल आके ये करके सुबह तो मिलते हैं उस पर बाकी बना बूहे शुए बड़े ना शाम थी गई है बाकी तो मिलते हैं। कोठी वाली वीडियो था देखी थी क्योंकि रात मतलब दिखो टाइम है रात कुफ्ता 11 थी तकरीबन करें अब 11-12 कुफ्ता अंदर आ गया 11 तो 12 थी जोड़ी से रोजाना जोड़े हैं मिट्टी से सटने से जाते हाल चल बसा ना मिट्टी थोड़ी खट्टी हुई रह जाते चाह के मिट्टी सट कर सा बाकी मेरी सूरत हाल लाई दिख रहा सा तो बाकी सारे चैनल सब्सक्राइब करके होने बाद ये जा पटेने शटेने उस बाद ट्रैक्टर आप घेना सुने ट्रैक्टर में हरी शलवा सारी जाते मैंने तब बहुत एक्साइटेड मतलब पहली दफ़ा जो ट्रैक्टर चले था चेक करना मतलब नहीं था चले मैं दूसरा दफ़ा चला मैं हलना तो पहली दफ़ा चेक करता शौक है हलना तो शौक है पहली दफ़ा चलाना दिक्कत हुआ दिखे मैंने और देखा ये पुजियाँ साफ़ करनी है या नहीं भाई साफ़ ढंगोर चाह के साइड से रखने से साफ भाई करा नहीं हूँ अगर आधा तक करा नहीं दिगुर वाले हूँ आधे तक करे ना ट्रैक्टर खींच के यूँ करो गाइस बिल्कुल ठंडी ठंडी हवा गोली खलोती है बहुत मज़ेदार मौसम बना खला है। बारिश लेकिन नीला है स्कूल बहुत ज़्यादा गर्मी नहीं है बारिश नहीं पहला लेकिन मौसम ठीक है थोड़ी हवा होनी बिजली तो स्कूल लगी हो तो का मतलब यूपीएस या जनरेटर कौन इतनी गर्मी थी नहीं जो खुदी इस वजह तो पहला छुट्टी वक्त थी लेकिन 12:45 देर पे उस सुबह बता मैं तकरीबन एक या पौना एक थी लेकिन हूँ मौसम बिल्कुल ठीक बना खलो। गाइस ये तो हम पार्ट के जैसे सुबह वाली लकड़ी शकड़ी पटेने आवा तो उससे बहुत ज़्यादा हाल चल हूँ कंडीशन बन गई है कोई जाली शाली लग गई है तो सुबह बूहे शुआ थे इस ज़्यादा मिट्टी शिट्टी सटनी है बाकी ये चेक करो बिल्कुल टैट पिंजरे और वाली बन गई है कॉमेडी दसा है ठीक है कि नहीं। वीडियो बनेगा चेक कर ये कुकड़ी में बड़ी वधिया सबर कर ये चेक करो काफ़ी मज़े की बनी हुई है। ये तो ठंडी आप भी बंदा बना सकता है ये पे टोकरा आंडे शांडे ला सकती हैं ये दो कुकड़ियाँ बड़ी वधिया शराग जैसे होने का पता लग कैरियर शरने और रसा शसा तो सुबह ठीक है आज मज़ार लोग इतने नहीं करना एंड अगर तुम आज मज़ार लोग अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करना ताकि और मज़े मज़े वीडियो तक पहुँचे मिलते हैं नेक्स्ट लोग में तब तक के लिए बाय।